जिन लोगों को खर्राटा आता है, जो अपने रात को तो चैन से सो लेते हैं, पर बगल वाले को रात भर परेशान करके रख देते हैं, सोने नहीं देते हैं, इतना इरिटेट कर देते हैं जिसका हिसाब नहीं है। वैसे लोगों को मैं एक सलाह देना चाहता हूं कि आप देसी घी लेकर आइए, एकदम ओरिजिनल देसी घी गाय का, और रात को सोते वक्त गर्म करके 2 बूंद आप इस नाक में, 2 बूंद इस नाक में डाल के आप सो जाया करिए। देखिएगा 3 महीना के अंदर में आपका खर्राटा हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा, और आप भी चैन से सोइएगा, आपके पड़ोसी भी, आपके बगल में जो सोएगा वो भी चैन से सोएंगे। धन्यवाद।